সংবৈধানিক পদ পর বেঠি হিন্দু মুসলমানে ভাগাভাগি করে দিচ্ছেন দেশের প্রধানমন্ত্রী সারা বিশ্ব শুনলে নিন্দা করবে এবং এইটাই আজকে কোর্টকে দিয়ে করিয়েছে কোর্টের সবাই খারাপ নয় আমি কোর্টকে সম্মান করি কিন্তু যে ব্যক্তি এই রায় দিয়েছে যে ওবিসি রিজার্ভেশন থেকে মুসলিমদের বাদ দিতে হবে আমি তাদের রায় মানি না আমি মানব না ওবিসি রিজার্ভেশন চলবে এর জন্য উচ্চতর কোর্টে যেতে হলে যাব तो देखो ये मामला मूलत तो वहाँ से हुआ है कि 118 मुस्लिम जातियों को बिना किसी प्रोसेस पिछड़ेपन के सर्वे वगैरह के बगैर ममता बनर्जी ने ओबीसी का रिजर्वेशन दे दिया कोई कोर्ट में गया कोर्ट ने इसका संज्ञान लिया और 2010 से 24 के बीच में जितने सर्टिफिकेट इश्यू हुए हैं इसको अभी स्थगन आदेश देने का काम हाईकोर्ट ने किया है ममता बनर्जी पिछड़े वर्ग के रिजर्वेशन के ऊपर अपने वोट बैंक के लिए डाका डालकर वो रिजर्वेशन मुस्लिम जातियों को देना चाहती मैं हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत करता हूं ममता जी ने कहा हम हाईकोर्ट के फैसले को नहीं मानते मैं बंगाल की जनता को पूछना चाहता हूं कोई ऐसी मुख्यमंत्री हो सकती है संवैधानिक पद पर बैठी हुई कोई व्यक्ति ऐसी हो सकती है जो कहेगी कि, कि हम कोर्ट के आदेश को नहीं मानते हैं किस प्रकार की मानसिकता से बंगाल का लोकतंत्र गुजर रहा है मैं इसकी घोर निंदा करता हूं और हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत करता हूं और हमें निश्चित सुनिश्चित करेंगे कि हाईकोर्ट के फैसले का अमल हो और जिनका अधिकार है जो पिछड़े लोग हैं पिछड़ा वर्ग के लोग हैं उनको अपना अधिकार मिले न कि एपिशमेंट की पॉलिसी और वोट बैंक की पॉलिसी के कारण जो पिछड़े नहीं हैं उनको रिजर्वेशन का फायदा मिले ये पूरा इंडिया अलायस कांग्रेस तेलंगाना और कर्नाटक में ओबीसी के रिजर्वेशन पर डाका डाला अब ममता बनर्जी ने ओबीसी के रिजर्वेशन पर डाका डाला पिछड़ा वर्ग एससी एसटी का रिजर्वेशन छीनकर ये लोग अल्पसंख्यकों को और विशेषकर मुसलमानों को देना चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी इसका सख्त विरोध करती है क्योंकि धर्म के आधार पर संविधान कोई परमिशन नहीं देता किसी भी धर्म के आधार पर आरक्षण की रिजर्वेशन की तो भारतीय जनता पार्टी इसका घोर विरोध करती है राज्य सरकार कत कैलास एवं पदे, पदे स्पष्ट हो चाकृति अत चाकरी बिक्री अत चाकरी खड़ी ये तो, तो, तो जाने राज्य सरकार अपराध अन्य कारो अपराध रप� नए ওবিসি সার্টিফিকেট সেটা পর্যন্ত বাতিল করলো হাইকোর্ট পাঁচ লক্ষ এগারো সালের পর চব্বিশ সাল পর্যন্ত যা দিয়েছে বাতিল বাতিল করলো কেন আইন কানুন দেখে করার কোনো ব্যাপার নেই খুশি চলা মতন যখন দুয়ারে সরকার হচ্ছিল তখন এই অভিযোগ বারে বারে এসছে যে দুয়ারে সরকারে খুশি করে ভোট পাওয়ার জন্য সার্টিফিকেট এদিক ওদিক করে দেওয়া হচ্ছে এই অভিযোগ তখন বহু মানুষ করেছিলেন আমরাও একাধিকবার বলেছিলাম বিধানসভাতে পর্যন্ত বলেছিলাম এরকম বারবার অভিযোগ আসছে সরকার কখনো কোনোদিন দেখেনি তো যা করলে দুটো বাড়তি ভোট পাওয়া যাবে অনৈতিক বেআইনি যাই করুক এইটা করতে গিয়ে মানুষের আইনি যে অধিকার সেই আইনি অধিকার কিন্তু খর্বিত হচ্ছে এখানেও তাই ও ইজ এ রাইট কিন্তু সেটা তো ঠিক করে কার্যকরী করতে হবে রাজ্য সরকার সমস্ত চালের সঙ্গে কাকড় মিশিয়ে দিয়ে চালটাকে কলুষিত করে দিতে চাইছে যেটা যোগ্য এবং যেটা স্বাভাবিক যেটা ন্যায্য এবং যেটা স্বাভাবিক সেটাকেও সরকারের অপদার্থতার জন্য আজকে ভুগতে হচ্ছে যদিও কোর্ট বলেছে যারা চাকরি পেয়েছেন তাদেরটা এখন বহাল থাকবে